हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ऋषि। आप देख रहे हैं टेक्निकल ऋषि यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है ऋषिकेश और आज मैं बात करूंगा LG ऑटोमेटिक फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में और छोटा सा उसका रिव्यू दे दूँगा। तो गाइस, आज मैं छोटा सा एक वीडियो बना रहा हूँ अपने वॉशिंग मशीन के बारे में, जो कि मैंने परसों ही परचेस किया है और उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूंगा, थोड़ा सा डेमो दूंगा और थोड़ा 1-2 वीक यूज़ करने के बाद मैं आपको बताऊंगा वो कैसे यूज़ होता है उसका। तो चलिए, नई चीज़ों की आवाज़ ही कुछ अलग होती है। आप देख सकते हैं वॉशिंग मशीन टॉप लोडर कितने अच्छी तरह से डिज़ाइन करी गई है। आप देख सकते इसके सारे बटन्स कैसे अच्छे से प्लेसमेंट किए गए हैं। तो आप इसकी कांच भी देख सकते हैं कितने अच्छे से पॉलिश्ड है और कितनी स्ट्रांग है, क्योंकि उसे डायमंड शेडेड कुछ बोला गया है। उसका आप ओवरव्यू लेते हैं तो एक अच्छे से एक डिज़ाइन बोलते हैं ना, एक वेल प्लान डिज़ाइंड। इसके बटन की तरफ देखते हैं तो आपको सारे प्रोग्राम बटन्स मिलते हैं, वाटर, वॉशिंग मशीन, एवरीथिंग। अगर आप इसके ड्रम को देखोगे कि एंटी की कुछ अलग सा ही डिज़ाइन है। जो उसके स्पिनर्स है वो एंटी क्लॉकवाइज घूमते, सीधे भी घूमते, उल्टे भी घूमते, जिससे आपको आपके कपड़ों को अच्छे से धोने में मदद होती है। आप साइड में देख सकते हो उसके एक पर्पल कलर का जो डब्बा है जिसमें सारी गंदगी आपकी इकट्ठा होती है। आपको बस 1 वीक में निकाल के एक बार साफ़ करना है। अब इसके पीछे की साइड देख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं पानी बाहर जाने वाले भी पाइप दिए, पानी अंदर आने वाले भी पाइप दिए, एक पावर दिया है, प्लग दिया है, नीचे एक रैट ट्रैप दिया है। आप ये पाइप देख सकते हैं जिससे कि पानी पूरा जितना भी मशीन का पानी है जो सब बाहर आ जाएगा, जिससे आउटलेट वाटर पाइप बोला जाता है। यहाँ पे एक क्लिप दिया है जिससे मजबूती मिलती है। ये है जो कि इनपुट वाटर लाइट है, जहाँ से पानी अंदर जाता है और आपके अपने हिसाब से मशीन पानी अंदर ले लेती है। तो आप देखते हैं पावर केबल अच्छी खासी 2 मीटर की वायर दे दी गई है, अच्छी क्वालिटी है, अच्छा सब कुछ है। अब ये देख सकते हैं रैट ट्रैप है, जिससे नीचे का जो रैट होता है, अपना चूहा होता है, वो नीचे घुस नहीं पाता। तो ये रैट ट्रैप है, कुछ अच्छा ही मजबूत है। अब देखते हैं इसे यूज़ कैसे करना है। तो आप देख सकते हैं सारे पावर बटन दिया गया है, अपना प्ले बटन दिया गया है, सारे प्रोग्राम्स के बटन दिए गए हैं। नीचे आपको प्रोग्राम्स मिलेगा, सारे प्रोग्राम्स मतलब आपके जैसे कपड़े कितने लाइट है, कितने हेवी है, उस तरह से आपको धोने, जैसे नॉर्मल, हेवी क्लोथ्स, जीन्स क्लोथ्स, तो सारे मोड्स दिए। और नीचे भी सारे बटन्स दिए। आप मैन्युअली लिख सकते हैं कि आपको बस वॉश करना है, बस स्पिन करना है, बस आपको ड्रम क्लीन करना है। तो आप देखते हैं एक बार कि कैसे यूज़ करना है। आपको पहले से पावर ऑन करना है, प्रोग्राम बटन को सिलेक्ट करके सारे प्रोग्राम्स में से आपको कौन से कपड़े डाले, जीन्स पैंट डाले, नॉर्मल डाले, उसे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इसका मुंह ओपन करना है। इसके बाद आपके बस कपड़े डाल देने हैं इसके अंदर और वहाँ पे एक ब्लॉक है जिसमें आपको वॉशिंग पाउडर डालना है। बस इसे बंद कर देना है और ये मशीन अपने आप अपना पानी का लेवल चेक कर लेगी, कितना पानी चाहिए वो इनपुट ले लेगी। इसके बाद आपको बस एक ही बटन प्रेस करना है, प्ले करके आपकी मशीन चालू हो जाएगी। इसके स्टैंड की बात करें तो इसको स्टैंड हमें अलग से लेना पड़ा है, जो कि 850 का आपको मिलेगा। इसमें व्हील्स दिए गए, तो ये मशीन कुछ ज़्यादा ही हेवी है, तो आपको इसे मूव करने में इजीली पड़ जाएगा। तो कुछ अच्छी बात है, कुछ बुरी बात है। एक बार हम देख लेते हैं मशीन कितने वेल डिज़ाइंड है, कितने अच्छी तरीके से बनाई गई है और सारे बटन्स की प्लेसमेंट। यहाँ पे नीचे ब्रांडिंग दी है जो कि 10 महीना वारंटी है इसकी। और आप देख सकते हैं नीचे एक स्टैंड है। तो गाइज़, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मुझे जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचा दीजिए। मेरा एक ड्रीम है 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचने का। सो देखते हैं हम कितने जल्दी से अपने 1000 सब्सक्राइबर तक पहुँच गए। तो गाइज़, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे सोशल मीडियाज़ पे, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और फेसबुक पे। तो गाइज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू। जय हिंद।